आओ आओ इति आओ आओ। देख देख भैया के पास आने की कोशिश कर रहा और देख नीचे चलो जे नीचे नीचे ज्ञान दियो। आओ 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 मेरे पास आओ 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 किट्टू ए किट्टू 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 उसके सिंह में ले हरे यार अपनी अम्मा के पास चलो। आओ बिल्लो आओ आओ आज तो पूछे सबको मटक रही बुल्ला ए बिल्ला आओ आओ आजा आओ म्यू म्यू आओ क्या नहीं आ रही आओ आजा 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 हमको तो मारा था भगा मम्मी आ गई रोटी यार पता चला भी खा दे कैसे आराम से बैठा बिल्ला कितनी सपता में बैठी दो ही जनी जनिया का बच्चा बड़ा हो रहा तो लफड़िया रहे संजय नहीं था तुम भी खूब हो हम खूब नहीं है आकर सबको घर अपने बच्चा के